बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो खांसी का सिरप है। सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और बच्चों को, बड़ों को, सबको खांसी आ रही है, तो विंटर के लिए ये बेहतरीन सिरप है जो मैं अपने बच्चों के लिए बना रही थी। मैंने सोचा मैं आपके लिए भी आपके साथ भी शेयर करती हूँ। तो इसके लिए मैंने एक प्याज लिए, हल्दी, और फ्रेश हल्दी है, ऑर्गेनिक हल्दी, और लहसुन, थोड़ी सी काली मिर्चें, इसको हम पीस लेंगे, और हनी छील के ऐसे काट लेना है बारीक बारीक। और इसी तरह अदरक के हमने जिंजर के पीस कर लेना है, इस तरह बारीक बारीक काट लेना है। प्याज को हम इसमें डाल देंगे, अदरक को भी डाल देंगे, फ्रेश हल्दी है, इसको हम डाल देंगे। अब हमने इसमें हनी डाल देना। थोड़ा सा ब्लैक पेपर थोड़ा सा डालना है। अगर बच्चों ने खाना है तो बिल्कुल थोड़ा सा चुटकी सा डालें। और इसको हमने 1 दिन 2 दिन पूरा रखना है। इसका जो जूस निकलना है वो हमने खाना है या बच्चों को देना है। ये प्याज और ये चीज़ें नहीं खानी। हनी कम है, इसमें और डाल देती हूँ मैं। ये खांसी के लिए बेहतरीन चीज़ है और इससे बड़े बच्चों को आराम भी आया है। मैं भी अपने बच्चों के लिए बना रही थी तो मैंने सोचा मैं सब के लिए भी शेयर करूं। अगर किसी को फ़र्क पड़े तो ज़रूर मुझे बताइएगा। इसको हम अभी रख देंगे बंद करके। इस तरह इसका ढक्कन दे दूँगी। ये बेहतरीन कफ सिरप तैयार हो गया है। बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी बेहतरीन है कफ सिरप। ये ज़रूर बनाएं और बच्चों को और बड़ों को दें।